प्रिय बच्चों नमस्कार। सब खुशी है ना? ओके, आज हमको एक नया कविता पढ़ें। कविता का नाम है तूफानों की ओर घुमा दो नाविक। क्या है? तूफानों की ओर घुमा दो नाविक। ओके, इस कविता श्री शिवमंगल सिंह सुमन लिखा हुआ कविता है। इस कविता में कवि युवा पीढ़ी के बारे में कहते हैं। वे आज के समाज में कुछ करने को तैयार है। ओके, वैयक्तिक एवं सामाजिक संघर्षों को सामने करने से हमारे जीवन में सफलता प्राप्त करते हैं। उसी तरह मुश्किलों को सामने करने हुए ജീവൻ ആകെ പഠന ചാഹിയെ। കവി എന്താ പറയുന്നത്? നമ്മുടെ ജീവിതത്തിൽ അനേകം കഷ്ടപ്പാടുകൾ നമ്മൾ അഭിമുഖീകരിക്കേണ്ടി വരും. അതെല്ലാം തരണം ചെയ്തുകൊണ്ടായിരിക്കണം നമ്മുടെ ജീവിതം മുന്നോട്ട് പോകേണ്ടത് എന്നാണ് കവി പറയുന്നത്. അതുപോലെ തന്നെ ഈ കവിതയിൽ നമ്മളെ ഒരു വള്ളക്കാരനായിട്ടാണ് ഉപമിച്ചിട്ടുള്ളത്. ആ വള്ളക്കാരൻ ഒരു കൊടുങ്കാറ്റിൽ അകപ്പെട്ടു പോയാൽ എന്തു ചെയ്യും? പിന്തിരിഞ്ഞോടാതെ ആ കൊടുങ്കാറ്റിനെ തൻ്റെ തുഴ കൊണ്ട് കൊടുങ്കാറ്റിന് നേരെ തിരിയണം, തുഴയൂ എന്നാണ് കവി പറയുന്നത്. അതായത് എന്തെന്നാൽ അതിനെ നമുക്ക് അതിജീവിക്കാനുള്ള കരുത്ത് ഉണ്ടാവണം, അത് നിങ്ങൾക്കുണ്ട് എന്നാണ് അദ്ദേഹം പറയുന്നത്. അത് എന്തിനേയും നേരിടാനുള്ള കരുത്ത് ഇന്നത്തെ യുവതലമുറയ്ക്കുണ്ട്. അതുകൊണ്ട് തന്നെ നമ്മൾ എന്ത് പ്രശ്നങ്ങളെയും പ്രതിബന്ധങ്ങളെയും നേരിടാൻ തയ്യാറാണ് എന്നാണ് കവിതയിലൂടെ കവി പറയുന്നത്. ഓക്കെ, അപ്പോൾ കവിതയുടെ ഒരു വീഡിയോ ഉണ്ട്. അത് നിങ്ങൾ എന്ത് ചെയ്യാം? സശ്രദ്ധം കേട്ട് അതുപോലെ ഈ ഒരു താളലയത്തോടു കൂടി, ഒരു ട്യൂണോട് കൂടി തന്നെ നിങ്ങൾ പാടി വീഡിയോ ആക്കി സെൻഡ് ചെയ്യുക. हो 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 तूफानों की और घुमा दो नाविक निज पतवार। तूफानों की और घुमा दो नाविक निज पतवार। आज सिंधु ने विश्व उगला है, लहरों का यौवन मचला है। आज सिंधु ने विश्व उगला है, लहरों का यौवन मचला है। आज हृदय में और सिंधु में, आज हृदय में और सिंधु में साथ उठा है ज्वार। आज हृदय में और सिंधु में साथ उठा है ज्वार। तूफानों की और घुमा दो नाविक निज पतवार, नाविक निज पतवार। लहरों के स्वर में कुछ बोलो, इस अंधड़ में साहस तोलो। लहरों के स्वर में कुछ बोलो, इस अंधड़ में साहस खोलो। कभी कभी मिलता जीवन में, कभी कभी मिलता जीवन में तूफानों का प्यार, तूफानों का प्यार, तूफानों का प्यार। तूफानों की और घुमा दो नाविक निज पतवार, नाविक निज पतवार। यह असीम निज सीमा जाने, सागर भी तो यह पहचाने। यह असीम निज सीमा जाने, सागर भी तो यह पहचाने। मिट्टी के पुतले मानव ने, मिट्टी के पुतले मानव ने कभी न मानी हार,
मिट्टी के पुतले मानव ने कभी न मानी हार। तूफानों की और घुमा दो नाविक निज पतवार, नाविक निज पतवार। सागर की अपनी क्षमता है, यह माझी भी कब थकता है। सागर की अपनी क्षमता है, यह माझी भी कब थकता है। जब तक सांसों में स्पंदन है, उसका हाथ नहीं रुकता है। जब तक सांसों में स्पंदन है, उसका हाथ नहीं रुकता है। इसके ही बल पर कर डाले, इसके ही बल पर कर डाले सातों सागर पार। इसके ही बल पर कर डाले सातों सागर पार। तूफानों की और घुमा दो नाविक निज पतवार। तूफानों की और घुमा दो नाविक निज पतवार, नाविक निज पतवार, नाविक निज पतवार। हो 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 तूफानों की और घुमा दो नाविक निज पतवार। तूफानों की और घुमा दो नाविक निज पतवार। आज सिंधु ने विश्व उगला है, लहरों का यौवन मचला है। आज सिंधु ने विश्व उगला है, लहरों का यौवन मचला है। आज हृदय में और सिंधु में, आज हृदय में और सिंधु में साथ उठा है ज्वार। आज हृदय में और सिंधु में साथ उठा है ज्वार। तूफानों की और घुमा दो नाविक निज पतवार, नाविक निज पतवार। लहरों के स्वर में कुछ बोलो, इस अंधड़ में साहस तोलो। लहरों के स्वर में कुछ बोलो, इस अंधड़ में साहस खोलो। कभी कभी मिलता जीवन में, कभी कभी मिलता जीवन में तूफानों का प्यार, तूफानों का प्यार, तूफानों का प्यार। तूफानों की और घुमा दो नाविक निज पतवार, नाविक निज पतवार। यह असीम निज सीमा जाने, सागर भी तो यह पहचाने। यह असीम निज सीमा जाने, सागर भी तो यह पहचाने। मिट्टी के पुतले मानव ने, मिट्टी के पुतले मानव ने कभी न मानी हार। मिट्टी के पुतले मानव ने कभी न मानी हार। तूफानों की और घुमा दो नाविक निज पतवार, नाविक निज पतवार।
सागर की अपनी क्षमता है, यह माझी भी कब थकता है। सागर की अपनी क्षमता है, यह माझी भी कब थकता है। जब तक सांसों में स्पंदन है, उसका हाथ नहीं रुकता है। जब तक सांसों में स्पंदन है, उसका हाथ नहीं रुकता है। इसके ही बल पर कर डाले, इसके ही बल पर कर डाले सातों सागर पार। इसके ही बल पर कर डाले सातों सागर पार। तूफानों की और घुमा दो नाविक निज पतवार। तूफानों की और घुमा दो नाविक निज पतवार। नाविक निज पतवार, നാവിക് നിജ് പത്വാർ. ഓക്കെ, എല്ലാവരും വീഡിയോ കണ്ടല്ലോ, നിങ്ങൾക്ക് ഇഷ്ടപ്പെട്ടെന്ന് വിചാരിക്കുന്നു. അപ്പോൾ നമുക്ക് അടുത്ത ക്ലാസ് മുതൽ കവിത എടുക്കാം കേട്ടോ. അതുവരെ നിങ്ങളിത് ചൊല്ലി പഠിക്കുക. ഓക്കെ.